शहर दी हवा भी होई साडे वल दी अज साडे वल दी पता नहीं कल दी हो बदले जे कल भी तां कोई गल नहीं चक्कर जवानी जिंदगी है तो हे चलदी गाइस, हम लोग आपसे स्टार्ट करते हैं 30 डे का चैलेंज। और देखिए आज डे 1 है और आज का हिंदी टाइपिंग स्पीड 26 वर्ड पर मिनट है। ये जूनियर स्टैंड में कितना मांगता है, उससे एक ज़्यादा है। और आप लोग ऐसे ही टाइपिंग करते रहिए, जल्दी टाइपिंग वाली। थैंक यू गाइस।